सीनियर न्यूरोथेरेपिस्ट पिछले 18 वर्षों से न्यूरोथेरेपी के माध्यम से लोगों की सेवा कर रहा हूँ। और आज हमारे साथ हैं उमेश राम जी, इनकी एज है 36 और ये हमारे पास झारखंड से आए और इनको दिक्कत है दोनों कानों में टिनाइटस की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी और अपने बारे में खुद बताएंगे कहाँ से आए और इन्होंने ऑपरेशन भी कराया। बताएंगे खुद अपने बारे में। आपका नाम? उमेश राम। हाँ, तेज बोलेंगे थोड़ा। उमेश राम नाम है सर। हाँ जी, और क्या दिक्कत थी आपको? और दोनों कान में टिनाइटस हो गया था। इसमें तो कम था लेकिन इसमें ज़्यादा था। तो हाँ हाँ जी, ये 2-3 दिन में ठीक हो गया बायां कान। अच्छा, ये 2-3 दिन में ठीक हो गया। आपने ये हमारे यहाँ आने से पहले ऑपरेशन भी कराया कानों का, दोनों का? दोनों कान का ऑपरेशन कराया था सर। अच्छा, इन्होंने हमारे यहाँ आने से पहले ऑपरेशन कराया दोनों कानों का, फिर भी इनके टिनाइटस ठीक नहीं हुआ और इन्होंने हमारे पास जो ट्रीटमेंट लिया उससे 3 दिन में एक कान पहले ठीक हो गया और ये राइट वाला कान भी इनका पहले से 60% 70% ठीक है। और इन्होंने आज हमारे पास अभी 10 दिन ट्रीटमेंट लिया तो 10 दिन में ये मतलब 70% राइट कान और 100% लेफ्ट कान ठीक हो गया इनका। तो देखेंगे हमने क्या ट्रीटमेंट दिया इनको, देखेंगे क्या ट्रीटमेंट दिया हमने। सबसे पहले तो हम जो मेडुला ट्रीटमेंट देते हैं इनको हमने ये ब्रेन के लिए 6 मेडुला के 3 ट्रीटमेंट दिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 बार करना है। पहले लेफ्ट फिर राइट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। और ये ट्रीटमेंट्स हमें 1-1 मिनट के गैप के बाद 3 बार करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ये 2 बार किया, फिर 1 मिनट का गैप देना है, फिर तीसरी बार करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। सीधा लेटना है। और जिन लोगों को टिनाइटस के कारण से चक्कर आते हैं तो वो ये ट्रीटमेंट्स इससे ठीक हो सकते हैं, ठीक हो जाएंगे। मतलब कैसे करना है? दोनों हाथों पे यहाँ 6 सेकंड के लिए प्रेशर देना है, फिर यहाँ 6 सेकंड के लिए प्रेशर देना है, फिर यहाँ देना है, फिर यहाँ। ये 4 हो गए। ऐसे हमें 16 बार करना है। ये 8 हो गए। बारह। 6 सेकंड के लिए 16 बार प्रेस करना है। और 2 मिनट आंख बंद करके जिनको भी चक्कर आते हैं वो लेटे रहेंगे। तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। ये टिनाइटस की समस्या से बिल्कुल ठीक हो गए, आप भी इसी तरह ठीक हो सकते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें जिससे सब लोग इस ट्रीटमेंट्स का फ़ायदा ले सकें। धन्यवाद।